बन्या विपन्न को खूब शीघ्र मिल सहायता। आकाश मार्गरू बन्यांचल अनुधान पर मुख्यमंत्री बड़ घोषणा। पानी छाड़बार 3 दिन मध्य क्षयक्षतिर रिपोर्ट देवाकू अधिकारी को देले निर्देश। एबे पानी छाड़िबा उपक्रम करुछि। पानी छाड़िला परे 3 दिन मध्य अर्थात 72 घंटा मध्य समस्त अधिकारी मानक निर्देश दि जाए कि तार सरजमी तदंत करेंगे, रिपोर्ट बनइबे एवं रिपोर्ट बनई से सरकार को रिपोर्ट समस्त उपस्थापना करेंगे। बन्या परवर्ती स्थिति सचेतन और सजग रहिबा परामर्श। 2 दिन मध्य बन्या स्थितिर सुधार आसवा नहीं संभावना रही बोली कहते मुख्यमंत्री। सेपटे जलसंपद विभाग सर्वोच्च जंत्री कहते महानदी रे आउ बन्या आशंका नहीं। अधा ओडिशा को कबलित करिछि बन्या जल। केउठी घर बुड़ी तो आउ केउठी चाषबास सबू धोई नहीं। 4 दिन हेब पाणीघर रही राज्यर एकाधिक गाँ। उत्तर ओडिशा ठू नहीं उपकूल ओडिशा सबुठी बन्या विभीषिकार भयंकर रूप। धान तो टोटल हजार हजार एकर धान जो जाए पानी सब धान टोटाल आउ पनीपरिया तो देखुच नौ भिजुआल आउ टोटल पनीपरिया नष्ट हो जाए। वर्षा को तो धार कही चलिए लोक कह चाकरी कहीं कौन कही स्थायी प्रतिका दी हाँ गवर्नमेंट करता जहाँ हाँ सब पनीपरिया फसल करूँ सबू तार चिन्ह ना सब मिल गला। धान रही धान पर जो नदी आसला 4 दिन रही सी बुड़िकी रही काली टी कमी फेर आहरी पानी आस सी बुड़िकी छाड़बार ना फिर संपूर्ण भाव नष्ट आमि कौन चलू कि सहायता जब सरकार दे आ उपकृत हाँ तो जो भेंडी 15 गुंठ धान दिए कर आ सब पानी में बुड़िकी रही मुझे चाष करी खाऊली आ सब नष्ट होमर किसी सरकार तरफ मुझे साहय देवे। सेपटे आकाश मार्गरू आज बन्यांचल अनुधान करिसेंती मुख्यमंत्री मोहन माझी। राजस्व मंत्री और स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर सह मुख्यमंत्री आकाश मार्गरू जाजपुर जिलार दशरथपुर, बरी और बिझारपुर, भद्रक जिलार धामनगर, भंडारीपोखरी, चांदबाली, बालेश्वर जिलार सोर, रेमुणा, बालेश्वर सदर, मयूरभंज जिलार बड़साई, उदला और कप्तिपदार किछि प्रभावित अंश एवं केन्दुझर जिलार हाटडी ब्लॉक प्रभावित अंचल गुड़िकर स्थिति संपर्क में अनुधान करिसेंती। पर सामाजिक सम्मेलन में मुख्यमंत्री कहते बन्या द्वारा राज्यर 5टी जिलार 12 रु अधिक ब्लॉक रे पाखापाखि 8 लाख रु अधिक लोके प्रभावित होती। 2.5 लाख रु अधिक लोकंकु सरकार स्थानांतरित करिसेंती। आम सरकार तरफ 2,69,000 लोकंकु आमे सेमानंकु एवाकुएट करिकी सुरक्षित स्थान को आमे नहीं पारिछंती। एमानंकर पई उद्धार कार्य रे लगा जाइथिबा 17टी ओड्राफ, 7टी एनडीआरएफ एवं 129टी अग्निशम और जरूरी सेवा एमानकु समस्त को शामिल करा जाइथिला। प्राय 700टी आश्रयस्थल रिलीफ कैंप रे समानंकर पाई रहिबार व्यवस्था, सुखिला खाद्यर व्यवस्था एवं रंधा खाद्यर व्यवस्था सहित पीवा पानी व्यवस्था करा जाइथिला एवं ता सहित मध्य यदि कहार देह असुस्थ हो ताले चिकित्सा करिया पई मध्य सेठी डाक्टरी टीम रे व्यवस्था मध्य करा जाइथिला। अन्यपटे जलसंपद विभाग सर्वोच्च जंत्री प्रतिक्रिया आनी बड़ आश्वस्ति। सर्वोच्च जंत्री कहते उपर मुंडरे पानी कम थिबारु महानदी रे आउ बन्या आशंका नहीं। सेटा बर्तमान जमती कहली आगु आमे 4 लाख रु 4.5 लाख क्यूसेक जल पाउथिले उपर मुंडर इंक्लूडिंग छत्तीसगढ़ एंड आमर किछि एरिया अछि जेटी जमती कि भेडे नदी आसी पड़छन रिजर्वर रे कि सेटा ग्रेजुअली कमी कि 3.5 लाख हे गलानी। मे भी संध्या बेलू को सेटा 2 लाख को पळे आसीबो तेणु उपर मुंडर आ अधिक पानी आसु नाही। सेथिपाई आमे आ अधिक गेट भी खोलिबु नाही। जो 22 टिकेट खोला है तादरे आम जी पानी आसु ताठू अधिक पानी निष्कासन करुचे। आमे धीरे धीरे आमर जहाँ एसओपी अच्छी जलभंडार को खाली करिवार जो नियम अच्छी ताको फॉलो करिकी आमे 3 दिन भितर जलभंडार को आउ थरे आउ गोटे बन्या पई प्रस्तुत रखिबा को हाथ को कार्यक्रम नहीं। बन्या अंचल उद्धार कार्य लगी 17टी ओड्राफ, 7टी एनडीआरएफ और 129टी अग्निशम बाहिनी टीम
सेहिभଳି 700ଟି आश्रयस्थल और रिलीफ कैंप रे क्षतिग्रस्त लोकंक पई रहिबा और खाइबा पई सुखिला और रंधा खाद्यर व्यवस्था पीवा पानी और डाक्तरी सेवार व्यवस्था करा जायछि। ब्यूरो इनपुट 8गढ़ संतोष बारिक, भुवनेश्वर अर्चना राय रिपोर्ट, नंदी लाइव।